तो संबलपुर मैं जा रहा हूँ। सुबह के 11:20 हो चुके हैं और मैं ओला का सर्विस सेंटर जा रहा हूँ क्योंकि ओला में से कुछ अजीब से आवाज़ आ रही है। आवाज़ ऐसी कि जो आपको सुन के बहुत ही अजीब लगेगा। तो मैं थोड़ा यहाँ से रेस देके थोड़ा आगे जाने की कोशिश कर रहा हूँ। ओके, दिस इज़ द पावर ऑफ ओला, क्योंकि ओवरटेक करने में कोई हिचकिचाहट नहीं होती है। एनफ पावर है, कहीं से भी निकाल सकते हो इसको। और बस एक प्रॉब्लम है, जो अजीब सा नॉइज़ आ रहा है, चलाने में भी अजीब लगता है। मतलब चलाने टाइम तो नहीं आता है आवाज़, बट घर से जब निकालो मतलब दाएँ वाएँ करने के टाइम कर कर हूँ हाँ ही करके आवाज़ आ रही है। जैसे कि एक पुरानी हवेली की दरवाज़ा खुलते ही कैसे आवाज़ आ जाएगी, पुरानी हॉरर मूवी में, बस उसी तरह का नॉइज़ आ रहा है बस। तो एक प्रॉब्लम निकला है, तो उसी का सॉल्यूशन दिखाने के लिए ओला के डॉक्टर के पास मैं ओला को लेके जा रहा हूँ, जो कि है संबलपुर में। और मैं समवेयर इन द वर्ल्ड बाइक स्कूटी चला रहा हूँ। और यहाँ पे बोर्ड भी लिखा हुआ है, जो कि आप देख सकते हो। मैं पढ़ूंगा नहीं क्योंकि मैं अनपढ़ हूँ, मुझे पढ़ना लिखना नहीं आता है। और ये एक प्यारा सा ब्रिज जो कि है ख़त्म होता हुआ अभी। यहाँ से राइट, थोड़े से स्पीड ब्रेकर्स, तो ऐसा कुछ नज़ारा है इधर का। और मैं थोड़ा ज़्यादा ही स्पीड नहीं जा रहा हूँ, जा तो रहा हूँ, थोड़ा कम कर देता हूँ स्पीड को। अराउंड 50 के आसपास ही चलाते हैं, कंफर्ट जोन है इसका। स्कूटी में 50 स्पीड बहुत है यार, आराम से क्रूज़ करते जाओ आप। तो बस मैं बहुत ज़्यादा कुछ नहीं बोल गया। एक ही प्रॉब्लम है, उसका सॉल्यूशन निकालने के लिए मैं घर से निकला हूँ। बस ओला के सर्विस सेंटर जा रहा हूँ, तो देखते हैं वहाँ पे क्या क्या बोलते हैं, क्या प्रॉब्लम है क्या नहीं है, क्या सॉल्यूशन निकलेगा, क्या होगा, आई डोंट नो क्या। बट ठंड तो लग रहा है यार, धूप है बट काली काली खरा ही चाहिए का, ज़्यादा खरा नहीं सॉरी फॉर दैट। तो ठीक है, सर्विस सेंटर पहुंच के मैं बताता हूँ क्या हुआ क्या नहीं, ठीक है, बाय। तो ये है चारपुर ब्रिज, और इवनिंग में लवर्स पॉइंट बोलते हैं इसको सॉरी मुझे नहीं पता इसको क्या बोलते हैं, बट चारपुर ब्रिज ही बोलते हैं, इसका नाम चारपुर ब्रिज है। और संबलपुर का रिसेंटली नया ब्रिज है। रिसेंटली मतलब बहुत साल हो गए हैं, बट फिलहाल तो यही है, अभी अभी जो बना है, मतलब नया ब्रिज यही है। तो ये ब्रिज के बाद थोड़ा लंबा ब्रिज है, और बस आपको दिखाना था चारपुर ब्रिज, और अब देख लिए तो ठीक है फिर। तो ये अब कौन है बताओ, आप अगर स्कूल गए तो बता सकते हो ये कौन है भी बताओ। ये हमारे संबलपुर के दिग्गज लोग हैं, आप सभी को पता तो होगा क्योंकि हम सभी ने स्कूल में इनके बारे में पढ़ा है। और इसको मैं अपना संबलपुर का मरीन ड्राइव भी बोल सकता हूँ, क्योंकि दिख कुछ ऐसा ही रहा है, मरीन ड्राइव का जैसा फील दे रहा है ना ये जगह, बट बोल सकते हैं मरीन ड्राइव की जैसा फील आ रहा है यहाँ से, क्योंकि इतना खुला रास्ता और बाइक्स, और ऐसा ही कुछ रहता है यार। मैं जब पूरी गया था वहाँ का मरीन ड्राइव देखा था, वो भी ऐसा ही ओपन रास्ता था, ज़्यादा भीड़ रहता नहीं है, चलाने में मज़ा आता है। बस यहाँ भी वैसा ही फील आ रहा है, बस इसलिए मैं बोला कि मरीन ड्राइव जैसा फील आ रहा है बस। तो अभी सीधा डायरेक्ट जाते हैं सर्विस सेंटर की तरफ। ओला मैं आ रहा हूँ तेरे पास।
बोले बाहर से नट लूज़ करवा के आओ और ये लोग खाने चले गए। ठीक है, मैं भी खा के आता हूँ। मैं तो सुबह से कुछ नहीं खाया हूँ, बट खा के आता हूँ, फिर दिखाएंगे सर्विस सेंटर में। ओके। तो अभी मैं जा रहा हूँ घर की तरफ, क्योंकि बहुत ठंड लग रहा है। स्वेटर लाया था मैं अपने साथ, मुझे पता था कि मैं लेट हो जाऊँगा, इसलिए मैं लेके आ गया। मैं सनसेट एंजॉय करते जा रहा हूँ, बहुत ही सुंदर दिख रहा है। गुड इवनिंग दोस्तों, गुड इवनिंग। और यार एक चीज़ तो बहुत बुरी लगी कि वहाँ पे जो भी लोग काम करवाने आ रहे थे ना सर्विस सेंटर पे, इतना बुरी तरह से बात कर रहे थे ना उन लोगों से। मतलब वो लोग बहुत ही हम्बल थे, काम करने का तरीका भी बहुत अच्छा था और बहुत अच्छे से बात भी करते सभी से। और बस वही बोल रहा हूँ कि लोगों को उनसे जैसे बात कर रहे थे वो सब देख के मुझे बहुत बुरा लगा, नहीं तो और कुछ नहीं। मतलब सोचो यार, खुद सोचो, उनके जगह पे खुद को रख के सोचो कि कोई अगर आगे बिना मतलब कि आपसे ऐसे बात करेगा, मैं बोल रहा हूँ कि बुरा लगता है, तो अच्छे से बात करो एक दूसरे से। सामने वालों को कभी फील मत होने देना कि मतलब बुरा फील होने ही नहीं देना है। मैं वही बोल रहा हूँ बस, और कुछ नहीं। और अबे हम लोग जाएंगे घर, और क्या हो गया, जो सब करना था, जो सब कहना था, सब हो चुका है। और ज़्यादा बातें मेरे मुंह से निकलेगी भी नहीं अभी, क्योंकि ठंड लग रहा है ना, तो मैं चुप हो जाऊंगा। गाना सुनूंगा कान में ईयरफोन डाल के, नहीं तो ओला पे ही सुनूंगा ही, क्योंकि इसमें भी स्पीकर है ना। हाँ, वो कि बेस नहीं है इसमें, बट कोई ना, हम लोग इधर से जाएंगे, इधर से जाएंगे, ये वाला रास्ता। मतलब अकेले जाने में मुझे अच्छा लगता है ये वाला रास्ते से। सुबह हो गया था 98%, अभी हुआ है 54%। बैटरी भी डिसेंट ही है, तो अपन लोग जाएंगे धीरे धीरे। और क्या, यहाँ पे जेसीबी की खुदाई हो रही है। जेसीबी की खुदाई देखने के बाद हम अपने रास्ते पे जा रहे हैं धीरे धीरे। ये देखो सनसेट दिख रहा है कि नहीं पता नहीं, पेड़ पौधे ज़्यादा हो गए ना तो नहीं दिख रहा होगा, फिर भी एडजस्ट कर लो यार। ठंडा लागू छे यार। ओके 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 ओके, सो इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं और मिलते हैं। अगर कभी पे कहीं पे मैं जाऊंगा, कुछ भी करूंगा, तो मिलते हैं उसी वीडियो में, ठीक है? तब तक के लिए बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखना और ऐसे ही प्यार करते रहना। लव यू गाइस, बाय बाय।